गुड मॉर्निंग एवरीवन मु विभूति आपण मानक बहुत बहुत स्वागत करुच्ची ओडिशा चॉइस को। आज हूँ एप्रिल मास 18 तारिख गुरुवार। चलतु सकाळ खबर उपरे नजर पकेइबा पूर्वर समस्त को सबुदिन पर रिक्वेस्ट वीडियो को शेष पर्यंत देखिबा सहित समस्ते वीडियो को लाइक आउ चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुथिबा ऑल बेल आइकन दबाइबा भूलिबे नाही। यह सहित आपण मानकर केउं जिला निश्चय भावे कमेंट करेंगे। चलतु खबर उपरे नजर पकेइबा। लेट्स स्टार्ट। होचे ईपीएफ रे टंका रखुथिबा लोकंक पय आसला खुशी खबर। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन पक्षर नियम रे एक बड़ परिवर्तन करा जायचे। एही नियम अर्थ उठाण नियम सह जड़ित रहीचे। एप्रिल 16 तारिख रे ईपीएफओ पक्षर ए बाबत तेबे सर्कुलर जारी करा जायचे। ईपीएफओ पक्षर फॉर्म 31 पारा 68 जे अनुसार अर्थ उठाण सीमा को 2 गुण कर दिया जायचे। तेबे ता पूर्वर एबे 50,000 टंका रहिथिबा बेले एबे ताहा 1 लाख टंका कर दिया जाई अछि। परवर्ती अपडेट होचे परीक्षा रे फेल हेले बे आगामी वर्ष पई आपण रेगुलर छात्र भाबे देई परिबे परीक्षा स्वतंत्र भाबे करि परिबे क्लास। परीक्षा रे पास करी नथिबा छात्र मानक पई एबे खुशी खबर। फेल हेले अधिकांश पिला अधारू पाठ पढ़ा छाड़ी देउछन्ते। ए सब को दृष्टि रे रखी शिक्षा मंत्रालय शिक्षा व्यवस्था रे किछि परिवर्तन करिছে। एणिकी फेल हो जाइथिबा छात्र छात्री माननको नियमित छात्र भावे गणा जिबा सहित सेमानक पई स्वतंत्र भावे क्लास करैबार व्यवस्था करा जिवो। तेबे योजना अनुसार नियम लागू हेले यह देशर सबु राज्य पई लागू हेबो सूचना आसी अछि। परवर्ती अपडेट होचे 3 दिन पई बंद रहिबो राज्यर सबु स्कूल। ग्रीष्म प्रवाह और तापमात्रा वृद्धि पई सरकारंकर निष्पत्ति। 3 दिन पई राज्यर सबु स्कूल बंद रहिबो समस्त सरकारी और बेसरकारी विद्यालय। तेबे 18 ରୁ 20 तारिख जाए स्कूल छुट्टी घोषणा कले राज्य सरकार। तेबे ग्रीष्म प्रभाव और तापमात्रा वृद्धि पाई सरकारंकर एभली निष्पत्ति निया जायचे। सारा राज्य में प्रबल ग्रीष्म प्रभाव हेउथिया बेले एभली स्थिति आसंता 3 दिन धरी लागी रहिबो बोली पाणीपाग विभाग आकलन करिছে। एपरिक अधिकांश जिले में तापमात्रा 40 उपरे रहिबो एपरिक 45 डिग्री मध्य छुईबो आकलन करा जायचे। एहाकु दृष्टि रे रखी एही 3 दिन राज्यर समस्त विद्यालय को छुट्टी घोषणा करिसंती सरकार। तेबे सोमवार ठारू खोलिबो। तेबे रविवार पड़ुचे टोटाल 4 दिन रहुचे। परवर्ती अपडेट होचे पुणी बढ़िला सुना दर। आज ओडिशार राजधानी भुवनेश्वर 74,130 टंका थिबा बेले 24 कैरेट सुना 10 ग्राम को सेहीपरि 22 कैरेट सुना 10 ग्राम को 900 टंका बढ़ी एबे 67,950 टंका रहीचे। परवर्ती अपडेट होचे प्रचार पई केन्द्रापड़ा आसीबे मोदी। 4 लाख कर्मी और जनता को नहीं हेबो मोदींकर सभा। केंद्र गृहमंत्री अमित शाह, उत्तर प्रदेशर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, आसाम मुख्यमंत्री हेमंत बिश्व शर्मा ओडिशा आसी केन्द्रापड़ा लोकसभा और महंगा विधानसभा क्षेत्र में प्रचार करिबे सूचना आसु अछि। परवर्ती अपडेट होचे आगामी 5 दिन असहायताते कलबल करिबो ग्रीष्म प्रवाह। 21 पर पाणीपाग रे बदलिबा संभावना। राज्य रे असंभाळ हेलाणी ताते। दिन 9टारू पदाकू बाहरिबाकू भय कलाणी लोके। किंतु एही ग्रीष्म प्रवाह आहुरी 5 दिन जारी रहिबो। आगामी 5 दिन कलबल करिबो ताते। तेबे आंचलिक पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार आसंता 5 दिन ताती बढ़िबो। राति रे भी प्रबल गरम अनुभूत हेबो। असहाय गुड़ी जनजीवन को अस्तव्यस्त करिबो। नयागढ़, मयूरभंज, गजपति, नुआपड़ा, अनुगुल, बलांगीर, बौद्ध, मालकानगिरी जिले में अति प्रबल ग्रीष्म प्रवाह रहिबो। एही समय रे तापमात्रा 43 ରୁ 45 डिग्री अतिक्रम करिपारे। तेबे किछि स्थान रे संध्या समय कालबैशाखी वर्षार संभावना रही। आसंता 21 पर दक्षिण ओडिशा रे अभ्यंतरण ओडिशा रे वर्षा हेबार संभावना रही।
जहाद्वारा तापमात्रा किछि मात्रा कमी पारे। परवर्ती अपडेट होचे प्रधानमंत्री कले बड़ घोषणा गरीबों को मिलिबो पुणी पक्का घर। तेबे त्रिपुरार अग्रतलार एक निर्वाचन रैली रे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बड़ प्रतिश्रुति देइछन्ति। प्रधानमंत्री कहिछन्ति से देश रे गरीबों पई 3 कोटी नुआ घर निर्माण करने को जाउछन्ति। एहा द्वारा त्रिपुरावासी भी बहुत उपकृत हेबे। प्रधानमंत्री कहिथिले जे से उत्तर पूर्वांचल रे जग जग वृद्धि उपरे गुरुत्व देउछन्ति एबे गरीब लोक माननको। तेबे नरेंद्र मोदी सरकार एक बड़ घोषणा करिसंती आउ 3 कोटी लोकों को घर मिलबा पे जाउछि पक्का घर। परवर्ती अपडेट होचे पवित्र राम नवमी रे परंपरा अनुसार महाप्रभु जगन्नाथंकर विश्व प्रसिद्ध रथ यात्रा पई रथ काठ चिरट अनुकूल होइचे। तेबे कटक खपुरिया ठारे थिबा वन विभाग सरकारी करत कଳରେ थिबा रथ काठ चिरा काम आरंभ करिथिबा सूचना आसी अछि। परवर्ती अपडेट होचे पाकिस्तान रे ब्यान हैला एक्स ट्विटर बा एलन मस्क सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स को पाकिस्तान ब्यान करिसंती। चलित वर्ष पाकिस्तान रे होइथिबा साधारण निर्वाचन रे यूजर्स एक्स अकाउंट करि पारिले नाही एक्सेस करि पारिले नाही। पाकिस्तान सरकार वर्तमान मास्क को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म रे तेबे टेम्परारी प्रतिबंधक लगाइछन्ति। तेबे पाकिस्तान सरकार जातीय सुरक्षा को दर्शाई पाकिस्तान सरकार एक्स उपरे एही प्रतिबंधक लगाइथिबा सूचना रहुचे टेम्परारी तेबे एबे बंद करी अछि। परवर्ती अपडेट होचे केंद्र सरकारंकर अधीन रे थिबा कंपनी गुड़िक मध्य रे नेशनल थर्मल पावर कोऑपरेशन लिमिटेड रे एक नामांकर संस्था एनटीपीसी रे चाकरी चाहुतिया प्रार्थीଙ୍କ ପାଇଁ एक भल सुजोग आछि। एने एनटीपीसी रे एक विज्ञप्ति प्रकाश पाइछि। एही नियुक्ति माध्यम रे एनटीपीसी रे एसोसिएट पद पूर्ण हेबो। एथिपाई ऑनलाइन माध्यम रे आवेदन करने को पड़िबो। एही पदवी पाई उभय पुरुष और महिला आवेदन करि पारिबे। एही नियुक्ति माध्यम रे मोट 11टी पदवी पूर्ण हेबो। परवर्ती अपडेट होचे आज बैंक अकाउंट को आसीबो 1500 टंका। आज सरकार आउ एक खुशी खबर देइछन्ति। बैंक अकाउंट रे खूब शीघ्र टंका जमा हेबो बोली कहिछन्ति सरकार। एभली एक घोषणा पर अनेक लोकों को आश्वस्ति मिलवाकू जाउचे। तेबे सरकार एही टंका केबे प्रदान करिवे टंका कहा अकाउंट को जीव वर्तमान आसंतु जानिबे। तेबे आज आमे एमिति एक योजना विषय कहूचु जनधन अकाउंट जहाँकि मासिक आपण माने 1000 टंका पाई पारिबे। सही विषय आमे विस्तृत भाव में कहबाकू जाउचु। जेबे जनधन अकाउंट थिले जमा राशि उपरे आपण को अन्य मानक अपेक्षा अधिक सुध प्रदान करा जाउचे। सेही भली एही योजना रे 1 लाख टंका पर्यंत दुर्घटना बीमा मध्य जोगाई दिया जाउचे। चलित मास 14 तारिख रे एक जनसभा को संबोधित करने सहित मुख्यमंत्री एही राशि रिलीज करिवे बोली जणा पड़ी अछि। मुख्यमंत्री बटम दबाई एही पांठी मुक्त करिवे। तेबे तेणु जो माने एही योजना रे पंजीकृत होइछन्ति सेमानंको खूब शीघ्र एही टंका प्रदान करा जिवो। टंका सीधा सळक सेमानंकर बैंक अकाउंट रे पहुँचीबो। तेबे सूचना रहुचे कि जनधन अकाउंट रे जो सब लोक माने पेंशन पे अप्लाई करिथिले सेही मानकर टंका एबे प्रति मासरे मृत्यु पर्यंत मिलबा पे जाउचे। मुख्यमंत्री बटम दबाई यार उद्घाटन करी। परवर्ती अपडेट होचे राशन कार्ड धारीଙ୍କ ପାଇଁ सरकार कले बड़ घोषणा। एबे घरे मिलिबो राशन चाउल। यह सहित चीनी डाली तेल मध्य जोगाई दिया जिवो। यह सहित 10टी एलपीजी सिलिंडर मध्य मागणा जोगाई दिया जिवो। सरकार कले बड़ घोषणा। तेबे सीए को हटेइबा को तृणमूल कांग्रेस रो घोषणा पत्र लोकसभा निर्वाचन 2024 पाई। तेबे तृणमूल कांग्रेस टीएमसी रो इस्ताहार बुधवार प्रकाश पाइছে। तेबे पश्चिमबंग मुख्यमंत्री ममता बनर्जी नेतृत्व रे दल एथिरे 10टी शपथ नहीं अछि। इस्ताहार रे सीए को उच्छेद करिबा, एनआरसी को बंद करिबा एवं यूजर्स को समग्र देश रे लागू हेबाकू दिया जिवो नाही बोली प्रतिश्रुति दिया जाइछि।
क्षमता को आसिले घरे बसी 5 किलोग्राम मागणा राशन जोगाई दियाजिब एवं बीपीएल परिवार को वर्ष को 10टी गैस सिलिंडर मध्य मिलिब मागणारे मिलिब बोली ममता बानार्जी बड़ घोषणा करिसेंती। सेहीपरि मनोरंगारे दैनिक 400 टंका दरमा मिलिब समस्तंको पई पक्का घर हेब 60 वर्षर अधिक बयसर लोकंको मासिक 1000 टंका पेंशन दियाजिब बा भत्ता मिलिब। सेहीपरि इंधन और एलपीजी दर जांच कराजिब मूल्य स्थिरीकरण पाई पंठी गठन कराजिब 25 वर्ष पर्यंत समस्त छात्र छात्री मासिक स्टाइपेंड सेहीपरि आगको पाठ पढ़ा को चाहूबा छात्र छात्री 10 लाख टंकार तेबे स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड मिलिब। तेबे बंगला लक्ष्मी भंडार भली महिला मानक मासिक राशि 1000 टंका मिलिब एपरि भावे प्रतिश्रुति दिया जाइथिबा सूचना आसी। परवर्ती अपडेट होचे किसान टंका मिलिब चाषी भाई मानक पई बड़ खुशी खबर। किसान योजनार 17तम किस्ती 2000 टंका मिलिब चाषी खाता रे। एथिपाई सबु चाषी भाई मानक सेमानकर खाता आपणकर बैंक खाता आधार सहित लिंक करिबा पई कुहा जायछे। तेबे बहुत सारा हिताधिकारी एपर्यंत लिंक करना किसी लोकंकर लिंक रही सेमानकर लिंक थिले मध्य आधार नंबरटी पीएम किसान सहित लिंक नहीं। तेणु यथाशीघ्र आपण मैंने जो सब चाषी भाई मैंने टंकाटी पाई पारु नाहंती कि बहुत सारा चाषींकर टंका एमती रही होल्ड होकर रही सेमानकर लिंक कंप्लीट होना से सेमानकर टंकाटी होल्ड रही। तेणु यथाशीघ्र तेबे बहुत सारा चाषी टंका पाऊना से लिंक करने कहुए। तेबे आपण माने एबे जनसेवा केंद्र जे आपणकर आधार टी वेरिफिकेशन करबा परे आपणकर सही आधार नंबर टी कौनसी बैंक खाता सहित लिंक रहिबा जरूरी जो अकाउंट आपणकर आधार सहित लिंक रही अच्छे। परवर्ती अपडेट होचे गूगल ऑफिस रे धर्मघट 8 घंटा धरी अचलावस्था। दुनियार अग्रणी आईटी कंपनी गूगल रे एक अजब घटना देखा मिले। कंपनीर कैलिफोर्निया मुख्यालय रे कर्मचारी एक विक्षोभ जोगु प्राय 8 घंटा धरी ऑफिस अचलावस्था जारी रही। तेबे अजब कथा होचे सही कर्मचारी माने दरमा वृद्धि किंबा अन्य असुविधा जोगाजोग पई विक्षोभ करनथिले। सेमाने दाबी करुथिले जे गूगल इस्राएल सरकार सहित काम करने बंद करदेउ। राजनीतिक दाबी को नहीं कौन कंपनीर कर्मचारी बोधुए प्रथम बड़ विक्षोभ हेब। तेबे परवर्ती समय यही कर्मचारी को मध्य गिरफ करा जायछि सूचना आसुअछि। बस यही इनफॉरमेशन भिडियो शेष पर्यंत देखि बहुत बहुत धन्यवाद।